बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेरे माड़ी आसूची भीषण वर्षा पवन एपटे पश्चिम जलुची उपकूल सिझुची तेरे आहरी 4 दिन जाल पश्चिम निआ वर्षा उपकूल गुड़गुड़ी 29 रु भयंकर वर्षा पवन तेरे जाना डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आम चैनल में नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेरे पश्चिम ओडिशा जलुला जलुची उपकूल ओडिशावासी सेमती छटपट होते पाग बदलुनी ए निया लगी ग्रीष्म ताऊरे जनजीवन भाजी हो गले अंशुघात मृत्यु अभियोग संख्या बढ़ी 18 पहुंची तेज गतकाली 20 स्थान में तापमात्रा 40 डिग्री सेल्सियस उपर होता पश्चिम 6 स्थान में तापमात्रा 45 डिग्री पार करथिला सबुठु उत्तप्त थिला टिटलागढ़ एठी तापमात्रा 45.8 डिग्री छुईला बौद्ध 45.6 भवानीपटना 45.4 संबलपुर 45.3 सोनपुर 45.2 बलांगीर 45 डिग्री ताती हुतु हुतु हो जलिथिला झारसुगुड़ा तापमात्रा 45 डिग्री तलू खसुतिर आश्वस्ति नाला तापमात्रा 44.8 डिग्री छुईला हीराकुद और नुआपड़ा सहर भी 44 पार करथिला उपकूल ओडिशा तापमात्रा 40 डिग्री तले थिला किंतु 45 रु 50 डिग्री भली गरम अनुभूत होउथिला गुळगुळी प्रकोपर पश्चिम उपकूल जाए राति भी निस्तार मिल नथिला गरमर आसंता 28 तारिख पर्यंत तातिर ए लहरु मुकुली पारिबने ओडिशा पश्चिम सेमिति जलिब उपकूल भी सिझ आसंता 4 दिन जाए लगी असंभाल ग्रीष्म प्रभाव एवं भीषण गुळगुळी कृषि पाणीपाग विशारद प्रोफेसर सुरेन्द्रनाथ पशुपालकों कहवा अनुसार आसंता 4 रु 5 दिन पर्यंत प्रचंड सूर्यताप और शुष्क उत्तर पश्चिमा पवन जो झारसुगुड़ा संबलपुर और बलांगीर भली जिलागुड़िक सर्वोच्च तापमात्रा 43 रु 45 डिग्री सेल्सियस उपकूलवर्ती अंचल भुवनेश्वर कटक और पुरी में वायुमंडल तापमात्रा सामान्य कम रही शारीरिक अस्वाभाविकता और गुळगुळी बहुत अधिक हो बंगोपसागर प्रचुर परिमाण में आर्द्रता प्रवेश करुथार गरमर प्रकृत अनुभूति आहरी बढ़ी तेबे अपराह्न कि संध्या समय भयंकर कालबैशाखी जनित वर्षा हो पारे एथिरे ग्रीष्म प्रभाव स्थिति बड़ परिवर्तन हेबनी तेज आसंता 28 कि 29 पर ग्रीष्म प्रभाव धीरे धीरे दुर्बल होगा संभावना रही है अभ्यंतरण ओडिशा सर्वोच्च तापमात्रा प्राय 2 रु 4 डिग्री पर्यंत ह्रास पाइपे तथापि पाग गरम और गुळगुळीपूर्ण रही समय वायुमंडलीय अस्थिरता बढ़ीपे पूर्व भारत में मेघुआ पाग झड़ पवन और संगठित संध्याकालीन कालबैशाखीर प्रभाव वृद्धि पाइब विभिन्न पाणीपाग मॉडल सूचना अनुसार मासर शेष आड़क कि जून प्रारंभ में पश्चिम केन्द्र कि संलग्न उत्तर बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होगा संभावना अच्छी एबेठारु तीव्रता को नहीं स्पष्ट भाव कहीहेबनी यह सक्रिय हेले उपकूल और उत्तर ओडिशा रे वर्षा परिमाण बढ़ीपे सेबड़ प्रोफेसर पशुपालक कहते बर्तमान गतिपथ अनुसार दक्षिण पश्चिम मौसुमी जून 7 रु 11 तारिख मध्य ओडिशार केतेक अंचल को प्रवेश करने संभावना रही है जहाँकि मौसुमी आगमन स्वाभाविक कि सामान्य आगुआ होपे मौसुमी आगमन ठीक पूर्व विस्तृत अंचल में घड़घड़ी सहित वर्षा होपे जून द्वितीय सप्ताह सारा राज्य में संपूर्ण मौसुमी जलवायु सक्रिय हो दिन तापमात्रा आहरी कमिज एपटे पाणीपाग विभाग कही आज झारसुगुड़ा संबलपुर बौद्ध बलांगीर सोनपुर कलाहांडी में ग्रीष्म प्रभाव स्थिति लगी रही संबलपुर और बलांगीर राति भी अस्वाभाविक गरम अनुभूत हो बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक अनुगुल ढेंकानाल कंधमाल रायगड़ा गजपति गंजाम पुरी खोर्धा और नयगढ़ में गरम गुळगुळी कलबल करें यह स्थिति 28 जाए प्रतिदिन राज्यर किसी जगार कालबैशाखी वर्षा होपे एसआरसी कार्यालय मिलता सूचना अनुसार राज्य में चलित वर्ष अंशुघात कारण 18 जन मृत्यु नहीं अभियोग होती 3 जन अंशुघात प्राण हर स्पष्ट होती 4टी अभियोग खारज होती बाकी मामला गुड़िक प्रशासनिक तदंत जारी रही है।